हेलो, नमस्कार दोस्तों। मेरा नाम है किशन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ऑनलाइन ड्रग इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, आज हम अविकॉप एलएस सिरप का रिव्यू करेंगे। ये किस चीज़ के लिए होता है, इसको किस कंपनी बनाती है या डॉक्टर इसको किस बीमारी में प्रेफर करते हैं, क्या एमआरपी है, क्या पैकिंग है, जानेंगे इस पूरे वीडियो में। शुरू से लेकर अंत तक बने रहिए। लेकिन गाइस, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे इसी तरह के लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचते रहें। तो दोस्तों, अभी को एलएस सिरप जो है ये बेसिकली खांसी का होता है। इसको लवन्या बायोटेक कंपनी नाम की बनाती है, जो गवर्नमेंट से आईएसओ सर्टिफाइड है। और इसकी अगर एमआरपी की बात करें तो 85 रुपीज़, 85 रुपये इसका एमआरपी है, जो कि आपको मेडिकल स्टोर पे देखने को मिल जाएगा। ये इसकी अगर कंटेंट की बात करें तो इसमें लिवोसाल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड साथ में ग्लूकाफेन सिरप के साथ होता है, जो कि कॉमनली खांसी के रूप में डॉक्टर इसको प्रेफर्स करते हैं। और इसके पावर में की बात करें कंटेंट में तो ईच 5 ml में लिवोसाल्बुटामॉल सल्फेट 1 mg, एम्ब्रोक्सल हाइड्रोक्लोराइड 30 mg, साथ में ग्लूकाफेन में 50 mg है ये हर 5 ml में। और इसकी अगर पैकिंग की बात करें तो सिंगल प्लास्टिक की बोतल में 100 ml के ये पैक है। साथ में इसमें एक ढक्कन दिया है जिसमें आपको ml बना हुआ है। इसमें आप देख सकते हैं जैसे कि 2.5 ml, 5 ml, 7.5 ml और 10 ml। इसको 4 डोज में डॉक्टर इसको डिवाइड करते हैं। और हाँ दोस्तों, और यदि आपका बच्चा जन्म से 2 साल तक है तो आप इसके लिए आप खांसी का ड्रॉप दे सकते हैं। ड्रॉप का भी रिव्यू मैंने वीडियो में बनाया है, ऊपर आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं। दोस्तों, ये दवा जो है ये बेसिकली 2 साल से ऊपर के लिए ये दवा है। वैसे इसकी अगर डोजेस की बात करें तो दिन में 3 बार ये पीने के लिए होता है। और अपने डोजेस की जो क्वांटिटी है वो अपने नज़दीकी पीडियाट्रिशियन या किसी डॉक्टर की सलाह से ही अनुसार दें, क्योंकि इसका साइड इफ़ेक्ट है। साइड इफ़ेक्ट ये है कि इसमें इसको ओवरडोज से पीने से पेट में दर्द भी हो सकता है। तो उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर कर दीजिए। साथ में हमें कमेंट करके बताइए कि आपने ये दवा कभी इसके पहले यूज किया है। धन्यवाद।